तो हे गाइस, गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो गाइस आपका सीन कुछ ऐसा ही है। आज तो गाइस बहुत खुशी का दिन है क्योंकि गाइस आज हम एक न्यू गाड़ी ले रहे हैं। आज तो गाइस बहुत मजा आने वाला है गाइस। और गाइस जो गाड़ी है ना गाइस, वो आपके लिए सरप्राइज है गाइस। वो आपको वहां पर एजेंसी में जाके दिखेगा कौन सी गाड़ी, वो तो आपके लिए गाइस सरप्राइज है गाइस। तो कुछ चलो गाइस अब चलते हैं न्यू गाड़ी लेने के लिए और अब सीधा रास्ते में। तो हे गाइस आपका सीन कुछ ऐसे गाइस, अब हम पहुंच गए रास्ते में और जा रहे हैं न्यू गाड़ी लेने। तो ये देखो एजेंसी में पहुंचने वाले हैं गाइस। अभी थोड़ा सा रास्ता और कवर कर ले फिर एजेंसी में पहुंच जाएंगे गाइस। और गाइस ये देखो गाइस, यहाँ पर तो गाइस मेट्रो आ गई है। ये देखो मेट्रो जा रही है, ये देखो मेट्रो जा रही है गाइस यहाँ पर तो गाइस। ये देखो गाइस मेट्रो। और अरे गाइस एजेंसी आ गई है। ये देखो गाइस, ये हमारी एजेंसी आ गई है गाइस। हमारी एजेंसी आ गई है। देखो गाइस यहाँ पर कितनी सारी गाड़ियाँ खड़ी है। फाइनली गाइस हम पहुंच गए एजेंसी में। तो चलो चलते हैं अंदर। तो चलो गाड़ी की हमारी गाड़ी की डिलीवरी हो जाएगी गाइस। फिर मजा आएगा, डिलीवरी में मजा ही आएगा और तो मजा ही आ जाएगा। तो चलो जब तक डिलीवरी के कपड़ा आता है जब तक आप इंजॉय करो इनकी एजेंसी। गेट पर दे के जाना पड़ेगा। दोनों दे डिलीवरी चेक जो आपको चीज़ रहता है ये दिखाई तो हे गाइस अब गाड़ी पे कपड़ा चढ़ चुका। तो चलो अब करते हैं गाड़ी की डिलीवरी। तो चलो। Can I ask you, was it something I did? Still I wonder, 'cause it isn't too clear. I'm taking everything you want.
बहुत बहुत धन्यवाद। तो फाइनली गाइस हमने गाड़ी ले ली तो अब चलते हैं सीधे घर। तो अच्छा पहुंच गए न्यू कार ले गए और गाइस अब इसकी होगी पूजा का इस कार की। तो फिर अब सीधा पूजा पे। तो गाइस अब गाड़ी की पूजा की तैयारी हो चुकी है तो चलो अब करते हैं गाड़ी की पूजा। तो चलो
अच्छा है तो लाइक करें, चैनल पे नए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।